हेलो गाइस, इस वीडियो में मैं आज आपको इंडिकेटर स्विच कैसे रिपेयर किया जाता है वो मैं आज आपको दिखाऊंगा। इंडिकेटर स्विच रिपेयर करने की आपको ज़रूरत क्यों पड़ेगी? जैसे आपने देखा होगा कि ये इंडिकेटर आप लगाते हैं तो इसमें एक क्लिकिंग साउंड होती है। जब आप लेफ़्ट साइड का या राइट साइड का आप लगाते हैं इंडिकेटर तो एक क्लिकिंग साउंड होती है। तो कई बार ऐसा होता है वो क्लिकिंग साउंड यूज़ करते करते ख़त्म हो जाती है, मतलब ढीला पड़ जाता है ये इंडिकेटर स्विच और इंडिकेटर जलना बंद हो जाता है। कई बार तो ऐसा होता है कि जो इसकी सर्किट बोर्ड होता है उसमें कार्बन जम जाता है, उसकी वजह से भी इंडिकेटर नहीं जलता है। तो ऐसी कंडीशन में आपको ये जो स्विच है पूरा कंप्लीट ओपन करना पड़ेगा। तो मैं इस वीडियो में आज आपको ये दिखाने जा रहा हूँ, ठीक है? तो इस वीडियो को आप ध्यान से देखिएगा। तो गाइस, सबसे पहले आपको ये वाला स्क्रू ओपन करना है, ठीक है? ये जो आपको स्क्रू दिख रहा है ये ओपन करना है, जो इसका आर्म का स्क्रू है। आपके पास एक स्क्रू ड्राइवर होना चाहिए, फ़िलिप्स हेड स्क्रू ड्राइवर। और जितने भी आप पार्ट्स निकालेंगे उसे एक कंटेनर में रखते जाइए ताकि कोई भी पार्ट जो है मिसिंग ना हो। फिर इसके बाद आपको ये प्लेट ओपन करनी है। तो गाइज़, ये प्लेट ओपन हो गई, देख लीजिए। और फिर इसके अंदर से ये ऐसा दिखता है कुछ, ठीक है? अब देखिए, ये आपको एक प्लंजर दिख रहा है, ये प्लंजर। इसमें देखिए दो पार्ट होते हैं इसके। एक देखिए ये मेटेलिक पार्ट है जो कि मैंने निकाल दिया, इसे भी रखते जाएंगे। और ये है प्लास्टिक पार्ट। तो प्लास्टिक पार्ट जो है संभल के निकालना है, क्योंकि इसके अंदर एक छोटा सा बॉल होता है मेटल का, एक मेटल का बॉल होता है। वो कई बार ऐसा होता है गिर जाता है। तो इस प्लेट को, अब देखिए ये प्लेट मैं जो हूँ, एक स्क्रू ड्राइवर हमें लेना है, फ्लैट हेड स्क्रू ड्राइवर, उससे निकाल रहा हूँ। देखिए गाइस, इस तरीके से हमें ऊपर की तरफ बस निकाल देना है और ये देखिए निकल गया, ये प्लेट निकल गई। अब आपको ये जो प्लास्टिक का ये जो प्लंजर है ये आपको निकालना है, ठीक है? आप देख सकते हैं इसके ऊपर ये बॉल दे रखी है। तो गाइज़, ये है बॉल जो गिर गई थी, इसे हम संभाल के रख लेंगे, ठीक है? या फिर आप क्या कर सकते हैं, इस बॉल में ग्रीस लगा दिया कीजिए, तो इससे क्या होगा, ये गिरेगी नहीं इधर उधर। अब आपको ये प्लास्टिक वाली जो प्लेट आपको दिख रही है ये कंप्लीट ये ओपन करनी है। तो फ़िलिप्स हेड स्क्रू ड्राइवर से आपको इसे ओपन कर देना है। ये काफ़ी टाइट होते हैं अगर आप फर्स्ट टाइम इसको ओपन कर रहे हैं। तो गाइज़, मैंने ये दोनों स्क्रू खोल दिए और ये संभाल के मुझे रख देने हैं। अब ये प्लेट निकल जाएगी, लेकिन आपको ये जो इसका सर्किट बोर्ड है ये आपको दिख रहा है, ये होता है इसका सर्किट बोर्ड। तो मैं पहले से ही इसको क्लीन कर चुका था। इसमें क्या था कि कार्बन जमा हुआ था। तो जो इंडिकेटर आप सबसे ज़्यादा यूज़ करोगे उस पर सबसे ज़्यादा कार्बन जमा हुआ होगा। तो आपको क्या करना है, एक ग्रेट पेपर से आपको ये कार्बन साफ़ करना है। फिर उसके बाद इसमें ग्रीस लगाना है। आप सिलिकॉन ग्रीस यूज़ कर सकते हैं, पेट्रोलियम जेली भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन मैंने जो है इसमें ग्रीस यूज़ किया, ठीक है? अब ये जो प्लेट आपने निकाली है, इस प्लेट में यहाँ पे एक ये अंदर की तरफ क्या कहते हैं इसे, प्लंजर लगा होता है। मैं प्लंजर ही बोल रहा हूँ उसको, आपके हिसाब से हो सकता है वो कुछ और होता हो, लेकिन मैं इसको प्लंजर बोल रहा हूँ। देखिए ये इस तरीके का होता है, जिसमें ये जो हिस्सा होता है, ये वाला हिस्सा, ये इससे टच रहता है, इस प्लेट से टच रहता है, ठीक है? और यहाँ पे ये देखिए ये बॉल है, ये बॉल जो है ये इस तरफ रहेगी, इस तरफ, इस साइड में ये बॉल रहेगी। गाइस, इंडिकेटर लगाते वक्त जो क्लिकिंग साउंड आती है वो आना क्यों बंद हो जाती है? क्योंकि ये जो प्लेट होती है ना, ये बाहर निकल आती है, इसी की वजह से ये जो क्लिकिंग साउंड है ये बंद हो जाती है। तो आपको क्या करना होता है, इसको ठीक से इसमें सीट कर देना होता है, ठीक गाइस? अब मैं इसको फिर से फिट कर रहा हूँ और आपको दिखा रहा हूँ। अब गाइस, सबसे पहले तो आप ग्रीस लगा दीजिए इस पर, ज़्यादा ग्रीस नहीं, हल्का ग्रीस लगा दीजिए, कोई दिक्कत नहीं उससे, ठीक है? अगर ज़्यादा लग जाएगा तो भी कोई दिक्कत नहीं आएगी, ठीक है? फिर इसके बाद आप देखें ये प्लेट में मैंने आपको बताया, ये वाला जो हिस्सा है ये इस तरफ रहेगा। देखिए ये जो हिस्सा देख रहे हैं, ये वाला हिस्सा ये ऊपर की तरफ रहेगा और वो भी इस तरफ रहेगा, ठीक है? ये बॉल आगे की तरफ जाएगी, चाहे आप बीच में रखिए चाहे इसे किनारे की तरफ रखिए, उससे कोई दिक्कत नहीं है। अब ये बोर्ड आपको फिट करना है। ये बोर्ड थोड़ा सा ट्रिकी होता है, थोड़ा सा, क्योंकि ये वायर इसमें बहुत छोटा दे रखा है, इसी की वजह से ये फिट नहीं हो पाता है सही से। आपको इसके अंदर पता नहीं दिख पा रहा है कि नहीं दिख पा रहा है,
हाँ देखिए, ये देखिए लग गया, बहुत आसानी से लग गया। अब क्या करना है आपको, एक फ्लैट हेड स्क्रू ड्राइवर से इसको प्रेस कर देना है इस तरीके से, ताकि ये प्रॉपर सीट हो जाए। ठीक गाइस, अब आप देख सकते हैं ये यहाँ पर इस तरीके से लग गया। अब क्या करना है, ये स्क्रू जो यहाँ पे होते हैं माउंट, इसको माउंट किए होते हैं, उन स्क्रूज़ को लगा देना है। तो गाइस ये प्लेट टाइट हो गई। अब आपको क्या लगाना है, ये जो आपको प्लंजर दिख रहा है, शाफ्ट जो दिख रही प्लास्टिक की, जिसे आप ढंग से देख लीजिए, इसमें यहाँ पे एक स्प्रिंग होती है। ठीक है, तो ये जो है स्प्रिंग है, इस स्प्रिंग के ऊपर एक बॉल लगी होती है मेटल की, ये बॉल इस तरह से लगी होती है। ठीक है, अब ये बॉल इधर से उधर ना निकले, तो इसके लिए आप क्या करें, इसमें ग्रीस लगा दें हल्का सा। तो इससे क्या होगा, ये चिपकी रहेगी, इधर उधर निकलेगी नहीं है। नहीं तो निकल के अगर कहीं गायब हो गई तो फिर बहुत दिक्कत हो जाएगी। और इसमें जो छोटे छोटे कंपोनेंट्स हैं, अगर ये ख़राब हो जाते हैं, टूट जाते हैं, तो आपको अलग से मिलेंगे नहीं। अब क्या करना है, ये जो पॉइंट है, ये वाला पॉइंट, ये आपको नीचे की तरफ रखना है। तो देखिए मैंने इस तरह से इसको रख दिया। ठीक है, अब क्या करना है आपको, इसके ऊपर एक स्क्रू लगा होता है। पहले तो हमें एक मेटल का ये जो शाफ्ट है, ये मेटल की शाफ्ट अब इसके ऊपर लगानी है। तो गाइस देखिए, मैं मेटल की शाफ्ट लगा रहा हूँ, और ये बस देखिए इस तरीके से लग गई। बहुत आसानी से लग जाती है, कोई ज़्यादा दिक्कत नहीं है इसमें। ठीक है, फिर इसके ऊपर इसका एक स्क्रू लगा होता है वॉशर के साथ, वो स्क्रू आपको लगाना है। ठीक है, बस इससे ज़्यादा टाइट नहीं करना है। और इस शाफ्ट के ऊपर आपको क्या करना है, ग्रीस लगा देना है अच्छी तरीके से, क्योंकि इसमें फ्रिक्शन रहता है और फ्रिक्शन आपको कम करना है। गैस जो एक्स्ट्रा ग्रीस था मैंने हटा दिया। ठीक है, ये काफ़ी स्मूथ चलना चाहिए। अब क्या करना है आपको, अब इसमें यहाँ पे एक थोड़ा सा ट्विस्ट है। ये जो प्लेट है, ये इतनी आसानी से फिट नहीं होती है। बहुत से लोग जो है कंफ्यूज हो जाते हैं कि ये कैसे फिट होगी। तो आपको क्या करना है, ये जो बॉल है, ये जो बॉल आपको दिख रही है, इसके पीछे एक स्प्रिंग लगी होती है। तो अब आपको क्या करना है, ये जो प्लेट है, इस प्लेट के द्वारा इस बॉल को दबाना है इस तरीके से। देखिए जैसे मैं दबा रहा हूँ, अब आप देखिए ये फिट हो गया। देख लीजिए इस तरीके से फिट हो गया। अब देखिए इसमें वही स्प्रिंग वाला टेंशन आ गया, देख रहे हैं। ये चीज़ का ध्यान रखना है आपको। इस प्लेट के ऊपर आप देख रहे हैं, यहाँ पे देखिए कितना फ्रिक्शन है। इस पॉइंट पे देख लीजिए कितना फ्रिक्शन है, यहाँ पे घिस गया है। तो आपको क्या करना है, यहाँ पर भी ग्रीस अप्लाई करना है, जिससे ये स्मूथ बना रहे। ठीक है, और मैंने पहले ही बताया कि अगर आप एक्स्ट्रा भी ग्रीस लगा देंगे उससे कोई दिक्कत नहीं होगी। ठीक है, कम लगा सकते हैं, वो आपके ऊपर है। ठीक है, और ये देखिए बहुत स्मूथ हो गया। ठीक है, अब इसके ऊपर आपको ये प्लेट लगानी है। तो गाइज़ ये प्लेट मैंने फिट कर दी इसमें, और अब आप देखिएगा है क्लिकिंग साउंड आ रही है। ठीक है, तो ये बिल्कुल सही हो गई स्विच, कोई दिक्कत नहीं है इसमें।